रफियाबाद के हमाम का रहने वाला वो शख्स जो इंसाफ मांग रहा है, जिसको खांसी की दवाई के बदले बेटाडीन की बोतल पिलाने के लिए दी गई है। हमने ये मुनासिब जाना कि कश्मीर क्राउन की टीम उस शख्स तक खुद पहुंचे। 5 किलोमीटर का सफर पैदल तय करके हम वहां न पहुंच सके। बर्फ के पहाड़ों से होकर हमारी टीम इस शख्स के तलाश में थी, लेकिन हम उसके घर तक पहुंचने में नाकाम हुए क्योंकि हमें अपनी परवाह नहीं थी, बल्कि बर्फ इतनी ज़्यादा थी हमाम के रफियाबाद इलाके में कि हमारा पहुंचना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन बन गया। इन तस्वीरों से आप बर्फ का अंदाज़ा लगा सकते हैं, लेकिन हार न मानते हुए और हौसला न हारते हुए हम फिर उस हेल्थ सेंटर तक पहुंचे और उस हेल्थ सेंटर का हमने जायजा लिया जहां इस शख्स को आयोडीन की बोतल दी गई पीने के लिए। इस तिबी मरकज का हाल बद से बदतरीन है। यहां सारे मुलाजिम गैर हाजिर थे। 2 बजे हमारी टीम वहां पहुंची, लेकिन कई किलोमीटर पैदल चलकर इस हेल्थ सेंटर पर कोई भी मुलाजिम मौजूद नहीं था। हमने डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज का फ़ोन भी मिलाया, लेकिन उन्होंने कुर्सी शायद सिर्फ डॉक्टरों की तब्दीली के अलावा किसी और चीज़ के लिए नहीं रखी है। ये मुलाजिम तो मोटी तनख्वाह लेते हैं, लेकिन कामचोर और बेईमान भी हैं। इन्हीं शैतानों ने एक अनपढ़ और सीधे सादे शख्स को आयोडीन, जो नासूर और जख्मों की दवाई है, इस गरीब शख्स को पिलाने के लिए दी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको बता दें कि कल हमने एक स्टोरी आप तक पहुंचाई थी। एक हेल्थ सेंटर के हवाले से हमाम मरकूट का रहने वाला एक शख्स, जिसके बच्चे और उस शख्स को एक सब सेंटर से जो खांसी की दवाई है उसके बदले एक आयोडीन और बेटाडीन की बोतल थमाई गई थी। आपको बता दें कि हमें उस इलाके में पहुंचना है। ये है पाजलपुरा, इससे ऊपर है हमाम मरकूट जंगल में। हम वहाँ पे हम नहीं पहुंच सकते हैं, लेकिन हम कोशिश करेंगे उस हेल्थ सेंटर तक पहुंचने की जिस हेल्थ सेंटर से कल उस बच्चे को आयोडीन की बोतल थमाई गई थी। हमारे साथ कुछ मौजूद हैं। कोता दूर से ये तकरीबन 1 किलोमीटर शुक्रिया। हम पहुंचे हैं पाजलपुरा, जहां पर एक आम शहरी को खांसी की दवाई के बदले आयोडीन और बेटाडीन की बोतल थमाई गई थी। बस कुछ ही मीटर्स के फासले पर ये सब सेंटर है, तो आपको हम उस सब सेंटर का हाल भी दिखाएंगे। आज हम चल रहे हैं, इतनी बर्फबारी के बावजूद हमने ये मुनासिब जाना कि हम उस सब सेंटर तक जाएंगे। वहाँ पे क्या हाल है हमारे सेहत आमा का, आपको दिखाएंगे। तो आपको बता दें कि हम पहुंच गए हैं उस हेल्थ सेंटर पे, जिस हेल्थ सेंटर से जो कफ सिरप है उसके बदले, और सबसे सितमज़रीफ़ी ये है कि यह हेल्थ सेंटर जो है ये बिल्कुल लॉक्ड है। आपको हमारे कैमरामैन दिखा सकते हैं यहाँ से। थोड़ा सा मैं अपने कैमरामैन को दिखा दूं कि ये हेल्थ सेंटर बिल्कुल इस वक्त बंद पड़ा हुआ, ताला चढ़ा हुआ। इस वक्त यहाँ पे मौजूद नहीं है। इतनी बर्फबारी होने के बावजूद कम से कम जो मुलाजिम है उनको रहना चाहिए था यहाँ पे, क्योंकि स्टेट ऑफ इमरजेंसी है इस वक्त इन दूर दराज इलाकों में, इन पहाड़ी इलाकों में। तो आई एम कंटिन्यूसली ट्राइंग टू कॉल डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज मिस डोलमा, जो डायरेक्टर हेल्थ सर्विस हैं, उनके साथ भी मैं बात करने की कोशिश कर रहा हूँ। ये चौथा फ़ोन है मेरा। 4 times आई ट्राइड हर नंबर बट शी इज़ नॉट पिकिंग अप माई कॉल। काश डायरेक्टर साहिबा इस वक्त ये कॉल उठा लेते, उनको मैं ये बता देता कि आपकी सेहत का क्या हाल है इन दूर दराज इलाकों में, लेकिन डायरेक्टर साहिबा जो हैं वो फ़ोन नहीं उठा रही है। इस हेल्थ सेंटर पे हम इसलिए आ गए थे कि कम से कम उन मुलाजमों से हम पूछें, उन मुलाजमों से हम सवाल करें कि आखिरकार आपने कहाँ से ये सीखा है कि एक पेशेंट को खांसी की दवाई के बदले बेटाडीन सोल्यूशन आप दें, और वो आम शहरी मर भी सकता था अगर वो हाई डोज उस आयोडीन या बेटाडीन सोल्यूशन का लेता। बहरहाल यहाँ तक आते आते न जाने हमने कितने किलोमीटर पैदल सफ़र तय किया, बट
मकसद वो नहीं है कि हम कितना चले या हम कितना पैदल आए, मकसद ये है कि अगर इस हेल्थ सेंटर पे कम से कम वो मुलाजिम अपना फ़र्ज़ मनसब अदा करते जिस फ़र्ज़ के लिए कौम की जो एक्सचेकर है, पब्लिक एक्सचेकर है, जिससे वो लाखों रुपए की तनख्वाहें लेते हैं, अगर वो इस वक्त यहाँ पे होते, चूँकि 2:30 बजे के करीब हम पहुँच गए यहाँ पे कोई भी मुलाजिम मौजूद नहीं था। अब तो यही कहा जा सकता है कि आखिरकार इस रियासत की तकदीर जो है, इस रियासत की जो सूरत हाल है वो कैसे बदलेगी। सवाल तो यही है। यहाँ से लगभग 6-7 किलोमीटर दूर हमाम मरकूट का वो गांव जहाँ का एक आम शहरी कल इंसाफ मांगने आ गया था, जहाँ का एक आम शहरी डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज से इंसाफ मांग रहा था, ये तो जोक है, ये तो सबसे बड़ा मजाक है सेहत आमा के हवाले से, आम लोगों की सेहत के हवाले से। चूँकि हम सीरियसली काम करते आए हैं रोज़ अव्वल से ही सेहत के हवाले से, आम लोगों की सेहत के हवाले से, लेकिन डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज 5वीं बार मैं कॉल कर रहा हूँ, बट 6ठी बार मैं कॉल कर रहा हूँ डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज से, लेकिन उनका फ़ोन उठाना बिल्कुल मेरे ख्याल में मुझे ये लग रहा है कि वो फ़ोन उठाने में शायद उनकी कोई प्रॉब्लम आ रही है, या हम उनसे सीधा सवाल पूछते इसीलिए वो हमारा नंबर नहीं उठा रही है, इसीलिए वो कॉल रिसीव नहीं कर रही है। बहरहाल ये है, ये हेल्थ सेंटर बिल्कुल लॉक्ड है। आप देख सकते हैं, ये इसका बोर्ड है गवर्नमेंट HNF W सब सेंटर पाजलपुरा, और दूसरा बोर्ड जो लगा है गवर्नमेंट सब सेंटर पाजलपुरा, बिल्कुल लॉक कर दिया गया है। और इसी पाजलपुरा की अगर हम बात करें, सरकार ने एक हेल्थ सेंटर तो रखा था इन लोगों के लिए, और लेकिन इस हेल्थ सेंटर पे कोई भी मुलाजिम आज मौजूद नहीं है। हम इस गर्ज से आए थे कि इन मुलाजमों से सवाल पूछें हम उस गरीब इंसान का, जिस गरीब इंसान को खांसी की जो दवाई है उसके बदले बेटाडीन दिया गया था। इनसे हम सवाल पूछते कि ये किसने आपको सिखाया है, ऐसे आदाब आपको किसने सिखाए हैं। बहरहाल कुछ आम नौजवान जो यहाँ के हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं, लोकल। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या छुट्टी है सामान बड़ गई परेशानी, रात दितुक दवा, अदल बदल दितुक दवा। अगर आम इंसान आए तम जन चे सह रात सह मा गुजरामुत, ये गवर्नमेंट का एक्शन नी, कम अज कम गए गवर्नमेंट का एक्शन। अगर नमो रात अदल बदल दिव, वनस कम अज कम गए हस्पताल आसन यल, शीन यूत बेमारदारी कह हिसाब किताब। अगर कह मोद वनस गए फैसलटी ये बोज रात वो फेसबुक बाकी हुत पे जान कहें। बस बिजती रोजान रफी ये काजियाबाद, बस रोजान कि रात मे वुच ये हिसाब किताब बह गोस परेशान अत नखस वाला चारपाई पे पे वालन बोन। गड़ तन योर खसान कहें, पे मतलब पैदल पे तकरीबन 8-10 किलोमीटर पे 10 किलोमीटर बाद गड़ बना पे बन। तो बिल्कुल योर कस मुलाजिम तकरीबन 2-4-5 मुलाजिम ये 2-4-5 कहें कह तुम वो पान ये वनस गई मुलाजिम कत कहें वजन बेमार वनस कोत नमोन नमशीन मज लगभग 2-3 किलोमीटर 4 किलोमीटर पान वो ये आसनी कहें। एक्चुअली ये मेडिकल स्टूडेंट तो तमिस फादर्स क्या दिल्ली सह छुट्टी पे खबर शहर से अंदाजन बेमार तूर तो ये बदल फर्दर रात सोच बह तमो ओतर पे मोहम्मद रमजान डेंगू आज ना आमुत की मगर क्या पता आज मसाइल बहुत ज़्यादा है तबी सहूलियात को लेके। गर्च सरकार ने एक सब सेंटर कायम किया था, डॉक्टर अगर यहाँ पे नहीं है लेकिन एक फार्मासिस्ट को तैनात कर दिया गया है। शायद वो फार्मासिस्ट अपनी ड्यूटी अच्छे से नहीं निभा रहा है, और ये गलती उस फार्मासिस्ट की नहीं है, ये गलती सीधे रियासत के गवर्नर सत्यपाल मलिक की है, जो हमारे मुलाजमों का हिसाब नहीं लेता है, जो हमारे मुलाजमों के कामकाज के हवाले से नज़र नहीं रख पाते हैं। हम तो यही कहेंगे कि गवर्नर साहब आप भी फेल हो गए हैं रियासत जम्मू और कश्मीर में। जितने भी आम लोगों के मसाइल है, जितने भी आम लोगों के मुश्किलात है, उनको हल करने के हवाले से अगर आपके फार्मासिस्ट, आपके दूसरे मुलाजिम इस सब सेंटर पे तैनात होते, शायद अवाम आपसे नाला नहीं होती। रिजवान मीर के साथ मैं हूँ शाहिद इमरान, कश्मीर क्राउन के लिए।